केबे भाविछंती कि सामान्य काश सिरप किनिबा को आपनको डाक्टर को प्रेस्क्रिप्शन दरकार पड़िबो? हाँ आज्ञा, काश सिरप भली किछि तरल पदार्थर दुरुपयोग को रोकिबा पाई केंद्र सरकार आनिछंती नुआ नियम। एही नियम अनुसार 12% रु अधिक इथाइल अल्कोहल थिबा एवं 30 मिलीलीटर रु बड़ बोतल ले बिक्री होथिबा औषध गुडी को एबे स्केड्यूल H1 तालिका रे शामिल करा जायछि। एबे एही औषध गुडी को आउ सीधा सड़क मेडिकल स्टोर रु किनि हेबो नाही। एगुडी को किनिबा पाई डाक्टर को प्रेस्क्रिप्शन दरकार हेबो। ताहा सह रोगी को बिक्री करा जाउथिबा औषधर रेकर्ड मध्य 3 वर्ष जाए संरक्षित रखा जिवो। सरकार को कहवा अनुसार किसी काश सिरप टॉनिक एवं अन्य तरल औषध रे अधिक परिमाणर अल्कोहल थिबारु सेगुड़िकर दुरुपयोग हेउथिला। सेथिपाई एही नुआ नियम लागू करा जायछि। अनेक औषधीय उपादान को भल भाव में मिसाइबा और संरक्षण करबा पाई औषध रे इथाइल अल्कोहल व्यवहार करा जाय। तेणु डाक्टर को परामर्श अनुसार नेले एही औषध शरीर पाई अत्यंत सुरक्षित रहिबो। मोट उपरे सरकार को वार्ता स्पष्ट, औषध मिलिबो किंतु केवल डाक्टर को परामर्श अनुसार एवं निर्दिष्ट नियम रे। ब्यूरो रिपोर्ट NNS ओडिया।